ठीक है, ये इंट्रो था। जैसे मंत्र उच्चारण कर रहे हो। थोड़ा बिल्डअप दो बेबी, थोड़ा एलिवेशन दो। इसे कहते हैं इंट्रो। All your बहनों, presenting the most interesting and entertaining character. होगा entertainment शुरू। रीमिक्स गाने बजाने वाला डीजे नहीं, तुम्हारी बैंड बजाने वाला डीजे हो। कृपया डीजे के सामने से हट जाए। स्पीकर चेक। जवाब देने वाला नहीं था ना। अभी तुम्हारा बाप इधर आ गया तुम्हारे को रिप्लाई देने के लिए, समझा? पहली फुर्सत में निकल। स्पीकर चेक।